तो स्टूडेंट्स, आज हम क्वेश्चन जो करेंगे फंक्शन से रिलेटेड मैं टॉपिक पढ़ाऊंगा आज आप लोगों को, और उसके बाद फंक्शन से रिलेटेड टॉपिक में आज आपको मैं पढ़ाऊंगा मॉड्यूलस फंक्शन। ठीक है स्टूडेंट, मॉड्यूलस फंक्शन, और उसके बाद मॉड्यूलस फंक्शन से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन जी मीन्स में आए हैं उनके उनके कुछ क्वेश्चन लेके मैं आपको समझाऊंगा। चलिए स्टूडेंट पढ़ते हैं मॉड्यूलस फंक्शन। तो स्टूडेंट, मॉड्यूलस फंक्शन इज डिनोटेड बाय एक्स इनसाइड द बार, राइट। अगर मैं इसको पीस वाइज फंक्शन में कन्वर्ट करूं तो इसका मतलब स्टूडेंट ये होता है कि व्हेन एवर एक्स इज ग्रेटर देन जीरो देन मॉड ऑफ एक्स इज एक्स, व्हेन एक्स इक्वल टू जीरो then mod of x is 0. When x is negative means less than 0, then mod of x will be minus x. Right. For example, if I say what is f of 1, the answer will be 1. If I say what is the value of mod f of minus 1, what I get? Mod of minus 1. That is minus into minus 1. That is plus 1. Right. If I say what is f of 2? I will get mod of 2, that is 2. If anybody say what is the value of f of minus 2? I will get mod of minus 2, that means minus of minus 2, that is 2. So in every case, we get the either positive value or the 0, right? For example, if I say what is f of 0? In that case, mod of 0 means 0. So this is the definition of the mod x function, right? तो अगर मैं इसको शॉर्ट में कहूं तो चलिए पहले से ग्राफ ड्रॉ कर लेते हैं स्टूडेंट। तो स्टूडेंट इसका जो ग्राफ होगा वो इस प्रकार से होगा। सो दिस इज द ग्राफ ऑफ द मॉड एक्स फंक्शन, राइट। This is graph of the mod of function. So, अब इसके डोमेन और रेंज की बात कर लेते हैं स्टूडेंट। एज यू सी द मिनिमम हाइट ऑफ द फंक्शन इज जीरो एंड मैक्सिमम हाइट कैन बी एनी नंबर, राइट। सो वी कैन से रेंज ऑफ mod x function is equal to 0 to infinity. Whatever its domain of mod x is minus infinity to infinity. That means all real numbers, because the mod x function is defined for all real numbers. We can put any real number here and we get the value of the mod x function, right? But its value is always either 0 or the positive number, right student? Now let us see the function which are transformed from the modus function. For example, if I say gx equal to mod of x plus 2, right student? So in place of x plus 2, if I put here theta, or we can say if I put here p, right, p. So this function becomes z of p, right? If I put p equal to x plus 2. So if I'm putting in place of x plus t, 2 t, we get exactly the function fx.
right? Exactly the function of fx. In this case, g f of x is called parent function of gx, right? If this type of case arises, then we say whatever is the range of the f of x, that will be the range of the function g of x, right? तो जो भी f of x का range होगा, वही range जो है g of f(x) का होगा. तो f of x का range क्या था स्टूडेंट हमारे पास? f of x का range था 0 to infinity. That means the range of g of x equal to x plus 2 is also 0 to infinity, right? जैसे हम ग्राफ से चेक करते हैं स्टूडेंट्स को, अगर मैं इसका ग्राफ ड्रॉ करूं, इफ आई ड्रॉ द ग्राफ ऑफ दिस फंक्शन, व्हाट आई गेट, लेट अस सी. If I put here in place of this x 0, in place of this x, if I put 0, what I get? The value of the function will be 2, right? If I put here x equal to 1, the value of the function becomes 3. If I put here x equal to minus 1, I will get 1. So this is the, if I put here in place of x minus 3, that means minus three, I will get mod of minus one, and that is equal to 1. So after that, this graph will be rows of walls, right? So this is the graph of the mod of x plus 2. You can check the graph of the function never be below the x axis. So that's why the range of the function will be from 0 to infinity, right? तो जैसा कि मैंने कहा आपको, जो भी पेरेंट फंक्शन का डोमेन होता है, वही डोमेन उस फंक्शन का होता है जिससे फंक्शन बना होता है. एग्जैक्टली स्टूडेंट, जैसे कि जीएस फंक्शन का पेरेंट कौन है? एफ ऑफ फंक्शन है. सो व्हाटएवर इज द रेंज ऑफ दिस एफएक्स, दैट रेंज विल बी द फंक्शन ऑफ जी ऑफ एक्स, राइट स्टूडेंट? अब इसके डोमेन की बात करते हैं. डोमेन में स्टूडेंट डोमेन चेंज हो सकता है. इट इज नॉट नेसेसरी कि जो डोमेन पेरेंट फंक्शन का है वही गिवन फंक्शन का भी डोमेन होगा. इट इज नॉट नेसेसरी, राइट? तो अगर डोमेन की बात करें, तो जैसे हमें g of x given था स्टूडेंट मॉड ऑफ x plus 2, यू कैन सी दिस g of x इज डिफाइंड फॉर ऑल वैल्यूज ऑफ x. सो डोमेन ऑफ g of x इज इक्वल टू माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी. ठीक है स्टूडेंट, चलिए इसमें और लेते हैं क्वेश्चन. मॉड्यूल्स फंक्शन के, जैसे अगर मैं कहूं एफ ऑफ एक्स इक्वल टू मॉड एक्स प्लस 2, राइट? अब यहां पे हम टी पुट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि कोई भी मैं किसी को इसमें से किसी चीज को रिप्लेस करूं तो वो इस तरह की शेप नहीं ले पाएगा. ठीक है स्टूडेंट, यू गॉट दैट पॉइंट? तो इसका ये मतलब है इसका पेरेंट फंक्शन ये ऊपर वाला एफएक्स नहीं. लेट इसको चेंज करता हूं, जी ऑफ एक्स लिखता हूं ताकि दोनों में डिफरेंस कर पाए. सो लेट इट जी ऑफ एक्स, राइट? इन दिस केस यू सी मॉड एक्स प्लस 2 इज डिफाइंड फॉर ऑल values of x. This implies domain of g of x
is all real numbers. All real number means minus infinity to. Now, what about domain? What about range? Okay. Now we can find the range by utilizing the fact that mod x is always greater than or equal to zero. अगर मैं दोनों तरफ two add कर दूँ उसमें, if I add two both sides, what I get? Mod x plus two is greater than or equal to zero plus two, right? Now. Now, what is mod x plus 2? Mod x plus 2 means g of x is greater than or equal to 2. So this implies range of mod of x plus 2 is from 2 to infinity. अगर मैं इस ग्राफ का स्टूडेंट व्हाट आई गेट लेट अस सी अगर मैं इस ग्राफ ड्रॉ करूं व्हाट आई गेट चलिए देखते हैं ग्राफ तो स्टूडेंट अगर मैं यहां एक्स की जगह इस फंक्शन में x किस गए 0 पुट करूं व्हाट आई गेट आई विल गेट 2 राइट नाउ इफ आई पुट इन प्लेस ऑफ x 1 व्हाट आई गेट आई विल गेट 3 सो दैट मींस द पॉइंट विल बी हियर इफ आई पुट इन प्लेस ऑफ x माइनस 1 व्हाट आई गेट 1 सो दिस इज द ग्राफ ओके Wait. Student, अगर मैं माइनस वन पुट करूं माइनस वन एट इन प्लेस ऑफ एक्स इक्वल टू माइनस वन आई विल गेन द थ्री सो दैट मीन्स दिस राइट सो दिस इज द ग्राफ ओके स्टूडेंट दिस विल द ग्राफ सो व्हाट इज द यू कैन से व्हाट इज द रेंज हियर यू सी The minimum value of the function is the minimum height of the graph is 2, right? And after that, the height of the function becomes more than 2. From the left hand, from the right hand side, you can also see the height becomes more than 2 from the left side, and from the right side also, the graph goes on increasing. Is that clear, student? So range of mod of x plus 2 is always from 2 to infinity. ठीक है स्टूडेंट तो अब मैं इसकी प्रॉपर्टीज के बारे में बात करूंगा स्टूडेंट तो लेट अस सी चलिए इसमें कुछ डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन देखते हैं हम लोग ठीक है इसमें जैसे अगर आपको मैं कहूँ कि एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू है लेट इट बी एक्स प्लस टू देन व्हाट इज द ग्राफ ऑफ मोड ऑफ एक्स एफ ऑफ मोड ऑफ एक्स दैट इज इक्वल टू मोड ऑफ एक्स प्लस टू ठीक है इसमें इन दोनों में लेट इट बी जी ऑफ एक्स इन दोनों ग्राफों को लेकर के मैं इन दोनों की प्रॉपर्टीज को समझाने की कोशिश करूंगा किसकी एफ एक्स की और एफ ऑफ मोड एक्स की ठीक है स्टूडेंट अगर मैं फंक्शन वन की ग्राफ ड्रॉ करता हूं व्हाट आई गेट आई विल गेट अ स्ट्रेट लाइन इफ एक्स इज जीरो देन वाई विल बी टू If x is 1, then y will be 3. If x is minus 1, then function will be minus 1. Plus 1. So this is the graph. Right?
नाउ अगर मैं एफ ऑफ मॉडुलो का ग्राफ ड्रॉ करूं, इसका मतलब ये होता है स्टूडेंट, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे एक्स की कोई भी नेगेटिव वैल्यू रखूँ यहाँ पे तो वो पॉजिटिव बन जाए, यानी अगर मैं एक्स की जगह माइनस वन रखता हूँ, यानी एफ ऑफ माइनस वन रखूँ, या फिर वेट कहने का मतलब है अगर मैं एफ ऑफ मॉड ऑफ माइनस वन रखूँ, मॉड ऑफ माइनस वन रखूँ या फिर एफ ऑफ वन रखूँ, दोनों की हाइट सेम आएगी तो कितनी आएगी स्टूडेंट, थ्री आएगी, तो ग्राफ कैसे चेंज हो जाएगा। सेकंड केस में, सेकंड इक्वेशन का ग्राफ होगा वो यहाँ से, यानी वन पे ये थ्री हाइट देगा, जैसे यहाँ पे पहले फंक्शन में वन पे हाइट कितनी मिल रही थी मुझे, थ्री मिल रही थी, अब मुझे सेकंड ग्राफ के लिए माइनस वन पे भी थ्री ही हाइट मिलेगी, राइट। इसी तरह एफ ऑफ मॉड ऑफ माइनस टू का ग्राफ का मतलब हो जाएगा स्टूडेंट एफ ऑफ टू का ग्राफ, तो कितना मिलेगा फोर, यानी टू पे अगर मुझे ग्राफ मिल रहा है पहले फंक्शन का फोर, राइट, दिस इज टू फोर, तो सेकंड ग्राफ के लिए मुझे एफ ऑफ माइनस टू पे वही वैल्यू मिलेगी, यानी यहाँ पे फोर, राइट। इसका मतलब जो ग्राफ है ऐसे डेवलप हो जाएगा, राइट। सो दिस इज द ग्राफ ऑफ द, दिस ग्रीन लाइन इज द ग्राफ ऑफ द सेकंड फंक्शन, दैट इज जीओएक्स, राइट। तो हमने क्या किया, एफ ऑफ मॉड ऑफ का ग्राफ ड्रॉ करने के लिए स्टूडेंट हमने सिर्फ क्या किया, जो लेफ्ट हैंड साइड की जो पिक्चर थी जो रेड कलर की थी, दिस वन, राइट, जो लेफ्ट साइड की जो वाई एक्सिस की जो लेफ्ट हैंड साइड की जो ग्राफ थी उसी को हमने ब्रेक करके अप साइड में, राइट, यानी जस्ट द मिरर इमेज ऑफ द राइट हैंड साइड, वी हैव ड्रॉन द ग्राफ टेकिंग वाई एक्सिस इज अ मिरर, वी जस्ट ड्रॉ द ग्राफ ऑफ राइट हैंड साइड रिफ्लेक्शन ड्रॉ कर दिया लेफ्ट साइड ऑफ y एक्सिस, टेकिंग y एक्सिस इज अ मिरर, इज दैट क्लियर स्टूडेंट। देखिए और क्वेश्चन करते हैं इसमें, ऐसे मान लीजिए f of x equal to है given sin x, ठीक है स्टूडेंट, तो आप सभी को मालूम है, यू नो इट वेरी वेल दैट sin x का ग्राफ कैसे होता है, sin x का ग्राफ स्टूडेंट इसका जो ग्राफ होता है स्टूडेंट सभी जानते हैं, इसका ग्राफ ऐसे ग्राफ जो माइनस वन से नीचे नहीं जाएगा और वन से ऊपर नहीं जाएगा, राइट, हमेशा ग्राफ जो है वन और माइनस वन के बीच में होगा, राइट, तो ऐसे ही ग्राफ जाएगा, ओके। अब आपसे पूछा जाए तो व्हाट इज द ग्राफ ऑफ एफ ऑफ मॉड एक्स, यानी साइन ऑफ मॉड एक्स, राइट। तो अब इस केस में क्या होगा स्टूडेंट कि हम चाहे एफ पाई बाय टू रखें या फिर एफ ऑफ माइनस पाई बाय टू रखें, मॉड एक्स ऑफ माइनस पाई बाय टू, राइट, यानी इसको साफ लिखा जाए इसमें, तो राइट ए मॉड ऑफ माइनस फाइव, दोनों ही केसेस में ग्राफ की हाइट सेम आएगी, राइट, क्योंकि मॉड ऑफ माइनस फाइव टू का मतलब ही पाई बाई टू और माइनस प्लस पॉजिटिव पाई बाई टू होता है, राइट, तो दिस इज ऑलवेज वन। तो मैं ग्रीन कलर से सेकंड फंक्शन ग्राफ बना रहा हूँ, सेकंड फंक्शन का मतलब है दिस फंक्शन,
दिस इज योर फर्स्ट फंक्शन राइट। तो फर्स्ट फंक्शन की ग्राफ को मैंने ब्लैक पेंसिल से ड्रॉ किया और सेकंड फंक्शन की ग्राफ को मैं ग्रीन पॉइंट से ड्रॉ करूं। I get just the reflection of the right hand side of the graph in the left hand side, taking y axis as a mirror. What I get? I will get like this. Just the reflection. Okay. So this is the graph. Okay. So this is the graph of the second function. ठीक है स्टूडेंट, जैसे मैंने यहाँ पे इस सेकंड फंक्शन में अगर f ऑफ माइनस पाई बाय टू की वैल्यू करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा 1 मिलेगा। सो दिस इज दैट राइट। से दिस पॉइंट विल रिप्रेजेंट माइनस पाई बाय टू टू वन। ओके ठीक है स्टूडेंट, सो दिस इज द ग्राफ ऑफ द सेकंड फंक्शन। इट इज जस्ट द रिफ्लेक्शन ऑफ द राइट हैंड साइड ऑफ द y एक्सिस ग्राफ ऑफ द ओरिजिनल फंक्शन। This function, fx equal to sin x. ठीक है, इसका मतलब क्या है कि अगर मुझे sin x का ग्राफ पता है तो f of mod x यानी sin of mod x का ग्राफ मैं इजिली ड्रॉ कर सकता हूँ। जस्ट क्या करके sin x का जो ग्राफ है उसके जो राइट हैंड साइड में जो भी पोर्शन है उसी को लेफ्ट हैंड साइड में ड्रॉ करना है, उसकी इमेज बनानी है लेफ्ट हैंड साइड में, टेकिंग y एक्सिस एज मिरर। ओके, सो दिस इज द ग्राफ। अब कोई पूछेगा व्हाट इज द रेंज, रेंज क्या आएगा, इसका रेंज भी क्या है। देखो इसमें इसकी मिनिमम वैल्यू क्या हो सकती है, माइनस वन, मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, वन। राइट, सो व्हाट इज द रेंज हियर, रेंज ऑफ साइन ऑफ मोड एक्स इज फ्रॉम माइनस वन टू वन। व्हाट इज डोमेन Domain is all real number, that is minus infinity to infinity, right? Let us take one more example. जैसे मान लीजिए f of x is given by x square minus 4. Okay. What is the graph of this function? If I put x equal to 0, I will get the value function -4. Right? That is 0 minus 4. This point. If I put x equal to 2, what I get? I will get 0. Okay. If I put 3, I will get 5. So this will be the graph. I think this will be the minus 2 also we get in the same. This is the graph. Okay. This point is minus 2 comma 0. This point is 2 comma 0. Right. Now, if I have to draw the graph of f of mod x, what I get? I get mod of x square minus 2. That is the meaning of that. Okay. In this case, the graph will remain the same. The graph will remain the same because it is already this, the left portion of the graph is always the reflection of the right side of the graph, taking y axis as a mirror. Okay. In this case, the both graph will be the same.
You got the point? Any problem, student? ठीक है, तो इस केस में डोमेन और रेंज दोनों वही रहेंगे जो एक्स स्क्वायर माइनस फोर का. नाउ लेट अस टेक अनदर एग्जांपल. नाउ लेट अस टेक अनदर एग्जांपल. लेट f ऑफ x इज इक्वल टू x स्क्वायर माइनस फोर. Right now, if I draw the graph, what I get? I get 1, 2, 3, 4. If x is 2, then y will be 0. Right? If x is 0, then y will be. Wait. Let us change the function. Let it be this. This is the case. Let this be the case. Okay. So if I put here x equal to 0, if I put x equal to 0, then y will be 16. Let it be 16. Right? If I put x equal to 4, what I get? I will get the 0. So if I put x equal to 4, 1, 2, 3, 4, I will get the value of the function 0. If I put x equal to 2, what I get? I get 4. Let it be here, right? So this will be the graph. Okay? This is the graph. Right. Now, if anybody asks me, what is the graph of f of mod of x? That means mod of x minus 4 whole square. We can plot this graph by just looking the graph of this function. Just looking the graph of the function f of x. What we do, we just make the reflection of the right hand side of the graph from the left hand side, taking y x as a mirror. So what I'll get? I will get like this. It will be 1, 2, 3. Right. So this will be the graph. Like this. You got the point? So whatever is the graph in the left side of the, in the left, towards the left of the y-axis, the same graph will be drawn in the left side of the y-axis. Okay? Just we have to remove this graph. Okay? So this is the graph of f of mod x if f of x is given. You got the point? In this case, we can see, if I know the roots of that x, if I know the roots of f of x, that is x equal to 4 is the root of the graph f of x. Then what is the roots of f of mod x? That will be plus 4 and minus 4. Okay, student? With the help of graph, we can find the roots of the given this f of mod x function. Is that clear, student?